हेलो एंड वेलकम बैक। और आज मैं आपको खांसी की एक अचूक असरदार दवा बताने जा रही हूँ। ये है, मैंने ली है पिपली, इसको कुछ लोग पीपल भी बोलते हैं। इसको आप अच्छे से देख लीजिए। और बाकी मैंने लिया है लौंग और काली मिर्च, और इसमें मैं तुलसी भी डालूँगी, जो कि मैंने सुखा के पीस के पाउडर बना के रखी हुई है। तो मैं इस पिपली को, ये तुलसी का पाउडर है, तो मैं पिपली को जो है तवे पे भून लूँगी। ये चटकती है, देखिए इसमें चटकने की आवाज़ आ रही, फूल जाती है, यानी कि साइज लगभग 1.5 गुना हो जाता है। और इसी तरह से देखिए, तो ये बस फूल जाएगी। इसको मैं भून लूँगी। बिना भूने ये अच्छा पाउडर भी नहीं बनता, और भूनने के बाद ये ज़्यादा असरदार होती है। तो इसको भूनूँगी, और फिर मैं इसमें जो है, जब ये अच्छे से भुन जाएगी तब मैं इसमें जो है लौंग भी डाल करके तवे में भूनूंगी। तो मैंने जो है न्यूज़पेपर का टुकड़ा लिया है, उसी से दबा दबा के मैं इनको सेक रही हूँ। और जब ये अच्छे से सिक जाएंगे तो इनको ठंडा करने के लिए प्लेट में रख दिया है मैंने। और फिर ठंडा होने के बाद इनको जो है जार में, मिक्सी के जार में डाल के महीन महीन पाउडर बनाएंगे। तो इसका जो है पाउडर मैं पहले बनाऊंगी, और फिर उसके बाद काली मिर्च का पाउडर, इसमें काली मिर्च डालूंगी। ये यकीन मानिए इतनी सर्दिया दवा है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। मुझे इतनी खांसी आ रही थी, इतनी खांसी, मेरी छाती पेट सब दर्द करने लगा था। तो ये मैंने इसमें पिपली, लौंग और काली मिर्च का पीस के पाउडर बना लिया है। और इस पर मैं जो है 2 चम्मच तुलसी का पाउडर ऐड कर रही हूँ, और इसको मिक्स कर लूँगी। और इसको लेने का तरीका जो है वो ये है कि आप जो है छोटा चम्मच इसका जो है, एक आधा चम्मच जो है पाउडर ये लेंगे दवा का, और 1 चम्मच यानी दुगुना शहद ले करके, और इसको अपनी जो रिंग फिंगर है, अनामिका उंगली, उससे जो है घोलेंगे, और उसी से इसको चाटना है। तो चाटते वक्त ध्यान रखना है कि जीभ के आगे वाले सिरे में नहीं रखना है, थोड़ा सा अंदर, और इसको चाटना है। चाटने के बाद पानी नहीं पीना है। ये बहुत ही अच्छी दवा है, आप करके देखिए।